बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुमरा टेक्निकल टीवी देखने वाले तमाम नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की वीडियो में हम खुसूसन बात करेंगे 3 तरह के कंप्रेसरों के बारे में कि उनका मॉडल, उनका साइज़ और उन कंप्रेसरों में आवाज़ आने का इशू क्या होता है, उनमें साउंड क्यों आता है, इनकी क्या वजूहात होती हैं और ये आवाज़ क्यों देते हैं कंप्रेसर, कौन सी आवाज़ किस तरह की है, इस बारे में तफसील के साथ आपको रहनुमाई फराहम की जाएगी। आपने वीडियो को एंड तक देखना है ताकि आपको हर चीज़ की समझ आ सके। आपने वीडियो को स्किप नहीं करना। तो चलते हैं वीडियो की तरफ और आपको हर चीज़ स्टेप बाय स्टेप समझाते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को दोस्तों लाइक कर दिया करें। सबसे पहले कंप्रेसर आ गई है, डीप फ्रीज़र में लगा हुआ है S111LK A। तो इसका साइज़ है दोस्तों 66 और ये नेशनल कंपनी का है। ये डीप फ्रीज़र में लगा हुआ है। ये छोटा सा डीप फ्रीज़र आपके सामने है, इतना बड़ा नहीं है, यानी कि 1/6 और 1/5। 1/5 से छोटा है और 1/6 से बड़ा है। तो ये कंप्रेसर जो हो गया नेशनल का 66 का। और ये वाला आगे वाला कंप्रेसर हो गया दोस्तों FN77Q। ये दोस्तों हो गया 1/5 का, यानी कि उस कंप्रेसर से ये थोड़ा सा बड़ा है। तो ये भी नेशनल का है और ये फ्रिज में लगाया गया है। इसका साइज़ हो गया 1/5 और इसका मॉडल नंबर है FN70Q। तो अब हम चलते हैं दोस्तों अपने तीसरे कंप्रेसर की तरफ। तो ये कंप्रेसर दोस्तों है डेनफास का, यानी कि जापानी है। इसका स्टिकर वगैरह जो है उतरा हुआ है। इसको डूम के ऊपर भी लिखाई होती है, हर कंप्रेसर के ऊपर लिखा होता है। तो इसका है दोस्तों FR 7.5B। ये भी 1/5 का ही कंप्रेसर है। तो अब हम आ जाते हैं, इनका आपको साइज़ भी मालूम हो गया, इनका आपको मॉडल भी मालूम हो गया। इनमें आवाज़ें क्यों आती हैं? बाज़ औक़ात ज़्यादातर अगर ज़्यादा बहुत ही साउंड है और मुस्तकिल ही साउंड आ रहा है तो उसकी वजूहात क्या होती है? उसकी वजूहात ये होती है, जैसे कि आपने देख रहे हैं ये दोनों कंप्रेसर आपके सामने हैं। ये कटिंग करके मैंने रखवाए हैं ताकि आपको समझा सकूँ। इसमें आपको स्प्रिंग नज़र आ रहे हैं 3 दोनों साइडों पे। ये स्प्रिंगों के ऊपर मोटर और पंप हमारा पड़ा होता है। अगर ये स्प्रिंग टूट जाए या इसका लेवल जो है वो एडजस्टमेंट उसकी ख़राब हो जाए, उस वजह के अपना जो पंप है या और मोटर है रनिंग करती हुई हमारी बॉडी के साथ लगती है, उसकी वजह से हमें साउंड पैदा हो जाता है और हमें साउंड वो मुस्तकिल ही आता रहता है और काफ़ी होता है। हम कमरे से बाहर भी सुने तो हमें उसका साउंड दोस्तों सुनाई देता है। तो अगर इस तरह का कोई साउंड हो और काफ़ी घर में शोर आपको नज़र आए और यानी कि मुस्तकिल ही आता रहे, तो ये आपको समझ आना चाहिए कि इसका स्प्रिंग टूट गया है। आप इसको कटवा के इसका स्प्रिंग वगैरह रिप्लेस करवा के बाद में इसको वेल्ड करवा के लगा सकते हैं, नंबर 1। और नंबर 2, बाज़ औक़ात बहुत ही कम साउंड होते हैं, यानी कि इतना मामूली होता है को आप अगर गौर से सुने तो आपको सुनाई देता है, वैसे नहीं देता। इसका कोई इशू नहीं है। बाज़ कंप्रेसर देते हैं, बाज़ नहीं देते। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपका माइंड क्लियर हो गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।